जी तो असील लवर, ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना कि ये देखें, ये मुर्गी है, ये जो ब्लैक है ये इसका कलर नहीं है, ये इसके ऊपर रंग लग गया था। ठीक है, तो ये फुल वाइट पेपर मुर्गी है, वाइट पाँव में है। ठीक है, वाइट नोक है। ठीक है, ये मुर्गा भी सेम ही है, बस इसके जो है ना वाइट पेपर नहीं है, ये वाला है येलो शेड में। ठीक है, तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना कि इन दोनों का जो है मैं पेयर बनाऊं तो अच्छा बनेगा या नहीं बनेगा। ठीक है ना, क्योंकि मुर्गा देखने में तो मुझे बड़ा प्यारा लग रहा है। अगर मज़ीद आप लोगों ने मुझे ज़रूर बताना है, क्योंकि आप लोगों की राय ज़रूरी होती है।